जिंदगी बहुत हसीन है, बस किसी हसीना के चक्कर में मत पड़ जाना। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, सो जाओ पापा की परियों, सुबह उठकर झाड़ू पोछा भी करना है तुमको। इतनी खुशी मुझे आज तक। अब रख ये ले। इतनी खुशियाँ किसी पे बरसता एक बादल हो जाएगी, मेरा यकीन कर, मेरे बाप को पागल हो जाएगी। बहुत नजदीक से देखा है इस दुनिया को, बहुत ही मादर चोद लोग भरे पड़े। बड़ा हरामी हो बेटा। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। हर बाप का एक बाप होता है जिसे हम कहते हैं दद्दा, और जलने वालों उचित दूरी बनाए रखना, क्योंकि बेटा ये मेरा अड्डा। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी, और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं। तुम मास्क पहना करो, केयर नहीं कर रहा, बस अब मुंह नहीं देखना तुम्हारा। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, समझ रहे हो।